तो यहाँ पे मेरे पास बहुत सारी गाड़ियाँ है। इधर आओ, ये देखो। यहाँ पे मेरे पास जितनी गाड़ियाँ थी सारी है, जैसे कि BMW से लेकर जी वैगन तक, जी वैगन से लेकर और जितनी गाड़ियाँ है सारी है यहाँ पे। सुपरा, ट्रेन वगैरह सारी। फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पास गाड़ियाँ है नहीं, क्योंकि मुझे ऐसी कुछ टाइप वाली गाड़ी चाहिए जैसे कि एकदम खतरनाक वाली, जैसे कि ये एक हो गई थॉर वाली, और ये सारी अच्छी वाली गाड़ियाँ हैं।